हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर न्यू वीडियो। आज हम लोग आपको दिखाएंगे होंडा एक्टिवा 6G में अगर आपको हॉर्न का कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो उसको कैसे ठीक करना है। ये जो मेरा होंडा एक्टिवा है इसमें हॉर्न का साउंड में थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। मुझे लग रहा है कि हॉर्न का जो कनेक्टर है उसमें थोड़ा लूज कनेक्शन है, तो उसको कैसे ठीक करना है ये हम लोग आपको दिखाएंगे। पहले गाड़ी को ऑन कर लेते हैं। अब मैं आपको इसका हॉर्न का साउंड सुनाता हूँ। जब गाड़ी मूव करती है, जब जर्किंग होता है तो ज़्यादा प्रॉब्लम होता है कनेक्टर में। तो इस वीडियो को एंड तक देखें, इसमें हम लोग दिखाएंगे कि कैसे ये कनेक्टर का प्रॉब्लम जो है होंडा का, इसको ठीक करना है। एक्टिवा गाड़ी का जो हॉर्न है वो ये सामने का जो पैनल है इसके अंदर में रहता है, तो ये पैनल को हमें निकालना पड़ेगा। इस पैनल को निकालना एकदम आसान है, आप लोग घर में ये काम कर सकते हैं। हैंडल बार के ठीक नीचे दो साइड में दो स्क्रू है, उन दो स्क्रू को खोलना पड़ेगा। इन दो स्क्रू को खोलने के लिए जो स्क्रू ड्राइवर है वो आपको टूल किट में दिया गया है। देखिए दोस्तों, अब मैंने ये सामने का पैनल जो है इसको ओपन कर लिया। आपको दिख रहा है हॉर्न जो है एकदम सामने ही है। हॉर्न के ऊपर दो कनेक्टर लगा हुआ रहता है। ये दो कनेक्टर से ही हॉर्न में पावर आता है और हॉर्न से साउंड निकलता है। ये जो राइट वाला कनेक्टर है इसमें थोड़ा प्रॉब्लम है, थोड़ा लूज कनेक्शन हो रहा है मेरा। तो दोस्तों, अब मैंने ये कनेक्टर को खोल लिया है। यहाँ पे देखिए ये थोड़ा हिल रहा है, क्योंकि हिल रहा है तो इसलिए जब गाड़ी मूव कर रहा है तो जर्किंग हो रहा है, तो उस पर उसके लिए लूज कनेक्शन हो रहा है। तो ये मूव नहीं करना चाहिए, ये एकदम स्टिल रहना चाहिए। तो दोस्तों, मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं इसको निकाल के सर्विस सेंटर जाके पंच करवा के नया कनेक्टर लगाऊं, या फिर मैं इस पुराने कनेक्टर को सोल्डरिंग के द्वारा एकदम फिक्स करवा दूँ। तो मेरे पास सोल्डर आयरन है तो मैं वही करूँगा। दूसरा ऑप्शन, मैं सोल्डर आयरन से इस तार के साथ कनेक्टर को एकदम फिक्स कर दूँगा। इससे क्या होगा, किसी तरह का जर्किंग नहीं होगा, आपका कनेक्टर मूव नहीं करेगा, और अगर साउंड का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है तो वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा। कनेक्टर जो मूव कर रहा है वो प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा और कोई इशू नहीं आएगा। आपका साउंड हॉर्न का एकदम बिल्कुल ठीक रहेगा। इस काम के लिए आपको चाहिए एक छोटा सा सोल्डरिंग आयरन, सोल्डरिंग फ्लक्स और थोड़ा सा सोल्डर, बस। दोस्तों, मैं आप लोगों को अभी क्लोजअप में दिखाता हूँ कि मैंने अब ये कनेक्टर को, ये जो वायर है इसके साथ सोल्डर कर दिया। ये बिल्कुल फिक्स हो गया, बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है। ये देखिए बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है। इससे क्या होगा, मेरा कनेक्शन का इशू बिल्कुल भी नहीं आएगा। जब गाड़ी मूव करेगा तभी मैं ये कनेक्टर को कनेक्ट कर देता हूँ टर्मिनल से। अभी मेरा हॉर्न का जो दोनों कनेक्टर है वो बिल्कुल एकदम सही से कनेक्ट हो गया है। कोई भी कनेक्टर हिल नहीं रहा है। अभी साउंड का कोई इशू मूविंग कार में भी, मूविंग व्हीकल में भी नहीं आना चाहिए। अब टाइम है टेस्टिंग का। एक बार टेस्टिंग कर लेते हैं कि कनेक्शन सही से बना है या नहीं। हाँ दोस्तों, आप लोग सुन सकते हैं कि साउंड जो है हॉर्न का एकदम क्लियर हो गया है, और ये मूविंग जब करेगा व्हीकल तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अभी दोस्तों लास्ट जो काम बाकी है वो ये पैनल जो है ये हमें सामने फिट करना है। ये काम भी बहुत ही आसान है। इस पैनल के सामने के साइड में कोई स्क्रू नहीं है, बस यहाँ पे क्लिक करके इसको पुश करके फिट कर देना है, और जो दो स्क्रू है वो हैंडल बार के नीचे है, बस। तो अभी आप लोग देख सकते हैं कि मैंने पैनल को सामने की तरफ से पुश करके फिट कर दिया। ये बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। अब इसका स्क्रू को फिट कर देता है। यहाँ हैंडल बार के नीचे जो दो स्क्रू है इसको भी हम लोग लगा देंगे। स्क्रू भी मेरा लग गया है। पैनल जो है बिल्कुल सिक्योर हो गया है, बिल्कुल सही से फिट हो गया है, बिल्कुल भी हिल नहीं रहा है दोस्तों। तो दोस्तों, इस तरह आप लोग एक्टिवा 6G का सामने का पैनल जो है उसको निकाल सकते हैं, और अगर हॉर्न का छोटा मोटा कोई इशू हो तो उसको घर पे ही सॉल्व कर सकते हैं। ये वीडियो अगर आपका कोई भी काम में आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।